तो क्या होगा फॉर्च्यूनर कार, थार और ट्रैक्टर को दलदल में चला दिया जाए तो क्या इनमें से कोई दलदल को पार कर पाएगा? आइए देखते हैं इस वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा दे। दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को दिलराज भाई ने किया है, इसलिए इस वीडियो का सारा क्रेडिट उन्हीं को जाता है। तो गाइस सबसे पहले दिलराज भाई फॉर्च्यूनर कार को दलदल में ले जाते हैं, तो चलिए देखते हैं कि फॉर्च्यूनर कार इस दलदल को क्रॉस कर पाता है या नहीं। तो गाइस जैसा कि आप लोग वीडियो में देख सकते हो कि फॉर्च्यूनर कार इस दलदल को क्रॉस नहीं कर पाया है, तो चलिए अब देखते हैं कि महिंद्रा थार इस दलदल को क्रॉस कर पाता है या नहीं। तो गाइस आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे महिंद्रा थार ने इस दलदल को क्रॉस कर लिया है, लेकिन दोस्तों अब बारी आती है खेतों के किंग यानी ट्रैक्टर की। तो चलिए देखते हैं अब क्या होता है। तो गाइस जैसा कि आप लोग वीडियो में देख सकते हो कि ट्रैक्टर इस दलदल में कितनी आसानी से चल पा रहा है, जबकि महिंद्रा थार को इसे क्रॉस करने में बहुत दिक्कत आया था। तो गाइस अब आप लोग कमेंट्स में बताओ कि इन तीनों में से विनर कौन है।